आई होप आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। ऐसी ही मज़ीद रेसिपीज़ को देखने के लिए मेरा चैनल फूड फेयर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें सो यू डोंट मिस एनी रेसिपी। और मुझे और मेरे चैनल को सपोर्ट करने के लिए इसे प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। थैंक यू।